300 का ट्रे का यू आर्च मैं बनाया हूँ, आपको बताऊंगा कैसे बनाया जाता है यू आर्च। जो लंबाई होगा 900 और चौड़ाई होगा आपको 900 बाई 900 का यू आर्च। इसका रेडियस होगा 100, फिर इसका रेडियस होगा 100। आइए मैं आपको बता रहा हूँ कैसे बनाना है, इसको मार्क करके बताएगा आपको। सपोज डेट ये 300 का ट्रे है, 300 का ट्रे है तो 300 का हमको मार्किंग मारना है यू आर्च का। तो यहाँ से यहाँ तक आप 900, फिर यहाँ से 370 बैक आ गए, 370 बैक आ गए, 370 बैक आ गए। फिर यहाँ से 120, फिर यहाँ से 120, ओके। फिर यहाँ से 100, फिर यहाँ से 120, फिर यहाँ से 120, ओके। अब मैं आपको बता रहा हूँ, इसको 120 हो गया तो ये भी हो गया, ये भी इसको बना देंगे। ये हो गया भी, जो कटिंग करके निकाल लेना है बाहर। फिर अब दूसरा मार्किंग करना है हमको, तो दूसरा मार्किंग यहाँ से और यहाँ तक 900 ले लिए, ओके। फिर यहाँ से 900 लेने के बाद में यहाँ से 370 बैक आ जाएंगे, 370 बैक आ गए। फिर 370 बैक आ गए। फिर यहाँ से 120, फिर यहाँ से 120, फिर यहाँ से 100 रेडियस, फिर यहाँ से 120, फिर यहाँ से 120। फिर इसको भी बना दिए, ओके। ये भी कटिंग करके निकाल लेंगे, फिर ये भी कटिंग करके निकाल लेंगे, फिर ये भी कटिंग करके निकाल लेंगे, फिर ये भी कटिंग करके निकाल लेंगे। जो 900 का यू आर्च बन जाएगा। फिर आगे से आप मेजरमेंट करके आउट टू आउट, ये टोटल में मेजरमेंट जितना किया है मार्किंग वो आउट टू आउट है। आप ध्यान रखिएगा कि आउट टू आउट मेजरमेंट किए हैं, नहीं तो आप इन टू इन मारिएगा तो गलत हो जाएगा। आउट टू आउट जितना मैं बताएंगा आपको फार्मूला, टोटल आउट टू आउट का फार्मूला बताता हूं, और इस हिसाब से आपको यू आर्च बनेगा।